कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश से एक बार फिर से सर्दी ठंड बढ़ गई है। सर्दी ठंड बढ़ने से खांसी जुकाम और वायरल इन्फेक्शन के मरीजों की गिनती भी बढ़नी शुरू हो गई है। सिविल अस्पताल पठानकोट के माहिर डॉक्टर ने लोगों से बारिश और ठंड से बचने और गर्म कपड़े पहनने की अपील की है। देखो जिदा कि पता ही कि पहला सर्दी का मौसम चल रहा है तो उसके बाद अचानक 4-5 दिन काफ़ी तेज़ धुप निकली तो वो करके मौसम गर्म हो गया तो कल फिर ओलावृष्टि होने करके फिर मौसम ठंडा हो गया तो बार बार मौसम के उतार चढ़ाव करके सानू मतलब कि इस दे मौसम जिस तरह कि ओले गल पे है उस कारण ठंड बदन के फिर आसार है तो उस चक्कर च खांसी जुकाम के पेशेंट काफ़ी बढ़ रहे हैं। अज ओपीडी च घट तो घट 15-20 मरीज़ खांसी जुकाम के आए हैं। तो मेरी लोगों से अपील है कि जिदा बार बार मतलब मौसम चेंज हो रहा है सानू अपने सर्दियों के कपड़े नहीं बदलने चाहिए। हजे सानू पूरे अपने कपड़े पहन के रखना चाहिए तो ये नहीं सोचना चाहिए कि गर्मी आ गई है तो असीं एक आधा स्वैटर घटा दिए। अपने पूरे कपड़े पा के रखन तो ठंड तो बचे रहन। और जिदा कि बारिश भी काफ़ी पै गई है, कल ओले भी वगैरह भी पे है तो मेरे लोगों की अपील है वो बाहरों खान का परहेज करन, सिर्फ घर का ही बना खान क्योंकि बाहर इन्नी ज़्यादा साफ सफाई भी नहीं होंगी तो इस करके अपने मतलब घर का ही बनया खान। नमस्कार, दुनिया की बेहतरीन कैथ लैब वाइट मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल बुंग एस्टैब्लिश हो गई है। सीधा वाइट मेडिकल कॉलेज आओ, इलाज कराओ, सलाह रिया तुहाडा भरा तुहाडे दुख सुख हाजिर है। धन्यवाद।